बहुत बहुत पॉपुलर है बंगाल। हाँ, ये एकदम, और बहुत बढ़िया बनता है वहाँ। मैं भी भाई साहब, आपको पता नहीं, दादा को तो पता है, मैंने 7-8 साल वहाँ नौकरी की हुई है कोलकाता में। और आपने सर? हाँ सर, यहाँ आने से पहले, फिल्म में पहले उधर एक कंपनी में नौकरी करता था, तो हमारी तनख्वाह वगैरह 400-500 रुपए होती थी। उसमें 300 रुपये तो रहने सहने में निकल जाता था, जो बाकी बचता था वो खाने पीने के लिए हमको मिलता नहीं था। ये झाल मुड़ी खा करके हमने महीनों गुजारा है। इट्स रियली सो डिलीशियस, आई कांट टेल यू। यस, वेरी डिलीशियस। अब कलकत्ता में कहाँ रहते थे? सर, कौन सी ऐसी जगह है जहाँ कोलकाता में नहीं रहा मैं, क्योंकि 1 महीने के बाद उधर किराया नहीं दे पाते तो निकाल देते थे।